तो गाइस ये कंप्रेसर काफ़ी साउंड कर रहा है, तो मैं इसका ये बदल रहा हूँ। थोड़ा सा हट नहीं रहा था तो ये टेढ़ा टेढ़ा है, इसलिए इसमें टिका हुआ था, साउंड कर रहा था मेरे ख्याल से। मैं इसको बदल रहा हूँ, इसके बाद मेरे को उम्मीद है कि ठीक हो जाएगा। ठीक होता है नहीं होता है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। गवर्नमेंट लगा कि उसी में बढ़िया से अच्छे से फिर इसमें रबड़ उबड़ लगा के इसको आलोक्य कर दिया साउंड। तो देख सकते हो अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है और अपना एसी आलोक्य हो चुका है। तो आप लोग गाइस इसको सब्सक्राइब लाइक करो, और आप लोगों के लिए ही वीडियो है ये। और ऐसा कुछ होता है तो आप लोग सुधार सकते हो, बना सकते हो। एलजी का एसी था।